Hello, my dear students. In this video, we are going to discuss one of the important movement launched by Mahatma Gandhi, that was the civil disobedience movement. Students, remember, there were three major movement launched by the Mahatma Gandhi during the time of the national movement. Three major. Other were the minors, okay? The first was the non-cooperation movement, which we have studied. Second, civil disobedience movement, and the third one was the Quit India movement, Angrezo Bharat Chodo Abhiyan. So these three were the major movement launched by the Mahatma Gandhi during the time of the national movement. Okay, so now we start with the second major movement launched by the Mahatma Gandhi, that was the civil disobedience movement. Okay, as I told you that non-cooperation movement was withdrawn in the year 1922. And after the withdrawal of the non-cooperation movement, Mahatma Gandhi moved back from the active politics of India. Okay. And after that, he re-entered in the active politics of India during the time of the civil disobedience movement. Means Mahatma Gandhi ne kya kiya tha? Non-cooperation movement ko withdraw karne ke baad, ab India ki jo act politics thi, usme ab wo participate nahi karte the. He continued with his constructive program. Constructive programs, jaise maine aapko bataya tha, he worked for the removal of untouchability, for the popularization of the khadi, Swadeshi goods, as well as for the Hindu-Muslim unity. These were the constructive program on related to which Mahatma Gandhi worked during the time of his inactive political time. ठीक है, ये 1922 से लेकर 1929 तक का time period है. Okay, now what happened in the year 1929? The Indian National Congress session. As I told you, Indian National Congress was the major political party, and every year the one session took place of this. हर साल कांग्रेस का एक सेशन हुआ करता था, और अगर कभी इमरजेंसी होती थी तो उस साल में दो भी हो जाते थे. ठीक है, सो इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशन ऑफ द ईयर 1929 अकर. बेटा, दिस सेशन इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. ओके, 1929 और डेट क्या थी? As I told you, 31st December, हमेशा दिसंबर में लास्ट में ही हुआ करता था. ठीक है, सो दिस वॉज द डेट ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशन, एंड द सेशन टुक प्लेस एट लाहौर. द सेशन टुक प्लेस एट लाहौर, सो इट इज पॉपुलरली ऑल्सो नोन एज द लाहौर सेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस. ओके, वॉट वॉट द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस सेशन? एज आई टोल्ड यू, दिस सेशन वॉज वेरी मच इंपॉर्टेंट. This was the session in which it was decided to launch this civil disobedience movement. ठीक है, इसी में decide किया गया था. Now we will going to start the movement against the British, that is the civil disobedience movement. So the resolution was passed for launching this. Okay, another significance of this one was the Indian civil disobedience movement was movement resolution. Resolution means it was decided to launch the movement. ठीक है. Second significance was that the leadership in every session there was one president जो उसको preside करता है session को. In this session and the president was the Pandit Jawaharlal Nehru. So first time the leadership of the Indian National Congress from here goes in the hand of the young leadership. इससे पहले जो leaders थे काफी mature थे, और पहली बार किसी young leader के हाथ में leadership गई थी Indian National Congress की. ठीक है, so second significance was that Pandit Jawaharlal Nehru presided the session, and the third significance was that it was decided. इन्हें ये तो decide कर लिया था कि civil disobedience movement launch करना है. ठीक है, अब इसके लिए date जो decide की गई थी, the date was decided of the 26 January 1930. कि इस दिन जो है हमें दिस डे वॉज डिसाइडेड टू बी सेलिब्रेटेड एज द इंडिपेंडेंस डे, फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे, इंडिपेंडेंस डे. ठीक है, इस दिन को एज अ इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे. और ऑन द डेट ऑफ द 26 जनवरी इन द ईयर 1930 द डे वॉज सेलिब्रेटेड. इन द मॉर्निंग दे अनफ्लग द ट्राइकलर फ्लैग, झंडा फहराया. ठीक है, और उसके बाद जो है दे सेलिब्रेटेड द डे एज द फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे. इसके बाद इन्होंने डिसाइड किया कि हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट पे स्टार्ट कर देंगे. ठीक है, तो उसके बाद क्या, दिस इज वन ऑफ द रीजन ऑल्सो बेटा, दैट्स
that the our Republic Day is celebrated on 26 January 1930. क्योंकि ये कहा जाता है हमारा इंडिया जो कॉन्स्टिट्यूशन है, देखिए हमारा इंडिपेंडेंट डे तो होता है 15 अगस्त 1927 था ना ईयर, इस दिन हमें इंडिपेंडेंस मिल गई थी, ठीक है 15 अगस्त, लेकिन रिपब्लिक डे जो है उसके लिए 26 जनवरी, फर्स्ट रिपब्लिक डे 1950 26 जनवरी में सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। रिपब्लिक डे वो होता है जिस दिन जो है हमारे देश को संविधान मिला, व्हेन वी गॉट द कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द कंट्री, द कॉन्स्टिट्यूशन वाज अडॉप्टेड ऑन द डे। लेकिन कहा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन बन के जो तैयार हो गया था वो 26 नवंबर में हो गया था, देन व्हाई दे वेटेड फॉर द 2 मंथ, द रीजन वॉज दैट दे डिसाइडेड टू सेलिब्रेट देयर इंडिपेंडेंस डे रिपब्लिक डे ऑन द सेम डे व्हेन दे फर्स्ट टाइम सेलिब्रेटेड देयर इंडिपेंडेंस डे। अब आप ये क्वेश्चन नहीं कीजिएगा कि इंडिपेंडेंट आजाद थोड़ी ना हुए थे जो इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर रहे। बेटा दिस वॉज द थिंग कि उन्होंने इसमें ये रेजोल्यूशन दिया था ना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करने का, और उन्होंने एक और एक स्लोगन दिया था डैट नाउ दे फाइट फॉर द पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज का स्लोगन दिया था कि अब हम पूर्ण स्वराज के लिए, पूर्ण स्वराज मीन फुल इंडिपेंडेंस, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, नाउ वी फाइट फॉर द कंप्लीट इंडिपेंडेंस, दैट्स व्हाई फॉर द मोटिवेशन दे सेलिब्रेटेड द फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे आल्सो, ठीक है। तो लाहौर सेशन की क्या स्पेशलिटी बेटा, सॉरी बाय मिस्टेक आई सेड रिगार्डिंग द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इसके बाद लॉन्च होता है लाहौर सेशन के 3 सिग्निफिकेंस है। फर्स्ट वॉज द लीडरशिप वॉज द पंडित जवाहरलाल नेहरू, एंड बाय द लीडरशिप ऑफ द पंडित जवाहरलाल नेहरू द लीडरशिप फर्स्ट टाइम गोज इन द हैंड ऑफ द यंग लीडर्स ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। सेकेंड सिग्निफिकेंस वॉज डैट फर्स्ट दे डिसाइडेड टू सेलिब्रेट द फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे ऑन द डेट 26 जनवरी, एंड द रेजोल्यूशन वॉज टेकन फॉर द पूर्ण स्वराज, फ्रॉम हियर दे डिसाइडेड टू फाइट फॉर द पूर्ण स्वराज। पहले तो ये चाहते थे कि ठीक है ब्रिटिशर्स हमारी कंट्री में रहे और विद द हेल्प ऑफ ब्रिटिशर्स हम अपने कंट्री को एडमिनिस्टर करें, बट नाउ दे डिसाइडेड टू रिमूव द ब्रिटिशर्स फ्रॉम देयर कंट्री टू सेंड बैक देम, एंड वी कैन बी एबल टू रूल आर कंट्री आवरसेल्फ, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, आफ्टर द लाहौर सेशन महात्मा गांधी उस टाइम में गवर्नर जनरल था, द नेम ऑफ द गवर्नर जनरल वॉज वाइसरॉय इरविन, इरविन वॉज द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो महात्मा गांधी रोट अ लेटर टू इरविन और उनको ये वॉर्न करते हैं कि भाई आप बहुत सारी उसमें डिमांड्स देते हैं इंडियंस की, ये डिमांड्स है हमारी आप मान लीजिए, ठीक है। 11 पॉइंट्स होते हैं उसमें, लेटर लिखते हैं उसमें 11 पॉइंट्स होते हैं जो डिमांड्स होते हैं, ठीक है। और कहते हैं आप हमारी मान ली, अगर आपने नहीं मानी तो हम एक नेशन वाइड काफी बड़ा एक मूवमेंट स्टार्ट करेंगे, दैट वाज द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करेंगे। बट लॉर्ड इरविन हैड टेकन द लेटर रिटन बाय महात्मा गांधी वेरी लाइटली, उन्होंने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, एंड फाइनली महात्मा गांधी डिसाइडेड टू लॉन्च द सॉल्ट मार्च। आपने सॉल्ट मार्च का पढ़ा होगा ना, सॉल्ट मार्च। तो महात्मा गांधी क्या डिसाइड करते हैं कि ठीक है अब हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करेंगे, और स्टार्ट किससे करेंगे, पहले हम ये सॉल्ट लॉ जो है नमक के लिए जो कानून बनाया गया है इसको तोड़ेंगे, और यहां से फ्रॉम हियर वी स्टार्ट द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो अगर क्वेश्चन आता है फ्रॉम विच इंसिडेंस द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वॉज स्टार्टेड, इट वॉज स्टार्टेड बाय द सॉल्ट मार्च। सॉल्ट मार्च वाई इट वॉज डन, इट वॉज डन टू ब्रेक द सॉल्ट लॉ विच वॉज वेरी अनजस्टिफाइड, बिकॉज अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी सॉल्ट वॉज द बेसिक नेसेसिटी ऑफ द लाइफ ऑफ एवरी वन, इवन द पुअर कंज्यूम इट, एंड द गवर्नमेंट इम्पोज द टैक्स ऑन द सॉल्ट ऑल्सो, डेट्स वाई ही डिसाइडेड टू ब्रोक द सॉल्ट लॉ। तो वो सॉल्ट मार्च अपनी जो है करते हैं, द डेट डिसाइडेड फॉर लॉन्चिंग द सॉल्ट मार्च वॉज 12 मार्च। उन्होंने लॉर्ड इरविन को जो लेटर लिखा था उसमें उन्होंने कह दिया था कि आप 12 मार्च से पहले हमारी ये डिमांड्स मान लें, और नहीं मानते तो हम 12 मार्च को अपना मूवमेंट शुरू कर देंगे। तो ऑन 12 मार्च 1930 ही स्टार्टेड हिज, नहीं इससे पहले स्टार्ट कर देते हैं अराउंड इन द मंथ ऑफ फेब्रुअरी, फेब्रुअरी में ये स्टार्ट करते हैं सॉल्ट मार्च, और 12 मार्च को जो है ये पहुंच जाते हैं डांडी, डांडी गांव। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे इट इज लाइक दिस, तो दिस इज गुजरात, तो दे स्टार्टेड फ्रॉम साबरमती आश्रम, हियर इज द साबरमती आश्रम,
ठीक है. देन दे वेंट टू वडोदरा एंड फ्रॉम हियर टू डांडी. डांडी एक कोस्टल विलेज है, ठीक है. तो ये डांडी पहुंच जाते हैं 12 मार्च को. टोटल जर्नी जो ये कवर करते हैं, जर्नी वॉज ऑफ 240 माइल्स, ठीक है. 240 माइल्स की जर्नी होती है और जिसको ये कवर करते हैं 24 डेज. बेटा ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है. पहला क्वेश्चन क्या है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट होता है फ्रॉम विच इंसिडेंट. सो इट वाज स्टार्टेड बाय द सॉल्ट मार्च. ओके, तो सॉल्ट मार्च क्यों होती है, टू ब्रेक द सॉल्ट लॉ, ठीक है. इन द सॉल्ट मार्च हाउ मेनी फॉलोअर्स वर देयर अलोंग विद द महात्मा गांधी, उनके साथ कितने लोग थे. सो टोटल कितने थे, 78 पीपल. 78 followers were there along with the Mahatma Gandhi. And among these 78 followers, one of his colleague was the Sarojini Naidu. ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आता है कि महात्मा गांधी सॉल्ट मार्च के दौरान, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द सॉल्ट मार्च, उनके मतलब एक कौन मींस उनके साथ थी एक्टिव मेंबर, तो डेट वाज द सरोजनी नायडू. सो 78 टोटल पीपल पार्टिसिपेटेड इन द सॉल्ट मार्च. द जर्नी वाज ऑफ 240 माइल्स विच वॉज कम्प्लीटेड इन 24 डेज. रोजाना 10 मील ये चला करते थे, फिर जो भी गाँव आता था वहां पर रुका करते थे, ठीक है, रात में. और फिर वहां पर इनकी पूरी मीटिंग्स वगैरह हुआ करती थी. ही टोल्ड टू द पीपल अबाउट देयर मोटिव, ठीक है, लोगों को बताते हुए. तो पूरा 24 दिन में ये जर्नी सॉल्ट मार्च की पूरी होती है. ऑन द डे ऑफ द 11th मार्च, 11 मार्च को ये डांडी शाम में पहुंच जाते हैं, ठीक है. एंड दे डिसाइडेड कि अब हम सुबह उठ के जो है सॉल्ट लॉ तोड़ेंगे. एंड फ्रॉम दैट वी स्टार्टेड द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. फिर 12 मार्च को जो है ये अपना उसको तोड़ के वहां पर नमक उठाते हैं वो अपना उसके किनारे पर से, और उसको मुट्ठी में लेकर छोड़ते हैं. देन ही सेड दैट कि फ्रॉम हियर वी स्टार्ट दिस, ठीक है. सो दिस इज ऑल अबाउट द सॉल्ट मार्च एंड द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. और यहां से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है. अब बेटा जैसे आपको पता चल रहा है नाम से, सिविल, सिविल मीन्स रिलेटेड टू द लॉ, और डिसोबीडियंस मीन्स अब से ये इस मूवमेंट में क्या था, वी हैव टू ब्रेक द लॉ. पहले क्या था, नॉन कॉपरेशन, हमें गवर्नमेंट के साथ कॉपरेट नहीं करना है. और सिविल डिसोबीडियंस का मतलब क्या है, टू ब्रेक द गवर्नमेंट लॉ, जो कानून है उन्हें हम तोड़ेंगे. और पहला कानून कौन सा तोड़ा था, द फर्स्ट लॉ ब्रोक वॉज डेट ऑफ द सॉल्ट लॉ, उसको तोड़ के उन्होंने उसकी स्टार्टिंग की थी. नाउ वेरियस पीपल एट वेरियस प्लेसेस पार्टिसिपेटिंग इन द मूवमेंट इन देयर ओन वे. जैसे कि अगर आप बात करें ट्राइबल पीपल की, तो वो क्या करते थे, देयर वॉज अ लॉ रिलेटेड टू द फॉरेस्ट कि वो अपने एनिमल्स को अगर लेकर जाएंगे फॉरेस्ट में ग्रेजिंग के लिए, दे हैव टू पे द टैक्स. तो दे डिनाइड टू पे द टैक्स. इन दिस वे द ट्राइबल पीपल पार्टिसिपेटेड. हाउ द विलेजर्स पार्टिसिपेटेड इन द मूवमेंट इन द कंट्री साइड, दे डिनाइड टू गिव द लैंड रेवेन्यू टू द ब्रिटिशर्स. इसी तरह से अलग इन द सिटी, इन द टाउन, हाउ द पीपल पार्टिसिपेटेड, उन्होंने जो है दे गोज ऑन स्ट्राइक और गवर्नमेंटल बिल्डिंग और कोर्ट है इन सबका बायकॉट किया. इस तरह से दे पार्टिसिपेटेड इन द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. द मूवमेंट वॉज टू मच स्ट्रॉन्ग, हैज अ लॉट ऑफ मोमेंटम इन द बिगनिंग. और मूवमेंट चलता है 1934 तक. अब 34 में क्या होता है, वाई द मूवमेंट वॉज विथड्रॉ. सो बेटा 34 में गवर्नमेंट ट्राई टू रिप्रेस द रिवोल्यूशन, गवर्नमेंट ट्राइड टू रिप्रेस द मूवमेंट. और उसमें क्या करते, फाइनली इन द ईयर ऑफ 1934 गवर्नमेंट डिक्लेयर द कांग्रेस पार्टी टू बी द इलीगल पार्टी, उसको इलीगल डिक्लेयर कर देती एंड स्टार्ट अरेस्टिंग द लीडर्स ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस. और महात्मा गांधी को भी अरेस्ट कर लिया जाता है. अब कोई भी लीडर बाहर बचता नहीं है टू गिव द डायरेक्शन टू द पीपल, ठीक है. और उसी टाइम में फिर क्या होता है, एट दैट टाइम वन इंपॉर्टेंट थिंग, वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू टेल अबाउट द राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. बेटा दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. और ये मैं आपको अभी क्यों बता रही हूं, बिकॉज दिस इज रिलेटेड टू दिस, ठीक है, ये से रिलेटेड है. राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में होता क्या है, टोटल ये 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई है. वन हेल्ड इन 1930, दूसरी होती है 1931 एंड द थर्ड इन द ईयर 1932. ठीक है, 1930 वाली जो होती है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ये कॉन्फ्रेंस होती है लंदन में, ब्रिटेन में होती है. एंड द कॉन्फ्रेंस वॉज हेल्ड टू डिसाइड अबाउट द इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक है, इंडिया में एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस जो लाने उसके बारे में डिस्कस करने के लिए होती है. जैसे आपको पता है 1928 में साइमन कमीशन इंडिया में आते हैं, ठीक है,
और वो बायकॉट होते हैं वो अलग है, लेकिन फिर वो ब्रिटेन में जाकर रिपोर्ट अपनी सबमिट कर देते हैं। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होती है इन द ईयर ऑफ 1930, उसमें ये डिस्कशन होना होता है रिगार्डिंग द रिपोर्ट सबमिटेड बाय द साइमन कमीशन। बट इंडियन नेशनल कांग्रेस बायकॉटेड द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, वो उसको बायकॉट करते हैं क्योंकि वो साइमन कमीशन से एग्री नहीं थे। दैट्स व्हाई दे डिड नॉट गो देयर टू पार्टिसिपेट इन द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। अब सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होनी थी 1931 तो इसलिए क्या किया जाता है, और पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी क्यों फेल हो गई थी, क्योंकि ऑल लीडर्स तो गए थे। देखिए इसके अलावा भी इंडियन नेशनल कांग्रेस वॉज द मेजर पॉलिटिकल पार्टी ऑफ इंडिया, इसके अलावा देवर माइनर पार्टीज ऑल्सो, जैसे कि हिंदू महासभा थी और मुस्लिम लीग थी, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के थे हु रिप्रेजेंट द दलित क्लास, ठीक है, एंड द प्रिंसली स्टेट्स जो थे उनके भी जो है रिप्रेजेंटेटिव वहां पर गए थे फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। लेकिन बिकॉज दीज वर इन माइनॉरिटी इन द कंट्री, तो एक मेजॉरिटी की जो पार्टी है उसका होना वहां जरूरी था। एंड वेन द कांग्रेस वॉज नॉट प्रेजेंट, डेट्स वाई द राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज नॉट सक्सेसफुल। तो सेकेंड राउंड टेबल में कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव जाना था, और जब इंडियन नेशनल कांग्रेस से बात की गई उसके लीडर सारे जेल में थे, देन द गवर्नमेंट डिसाइडेड टू रिलीज द महात्मा गांधी। तो उनको जेल से रिलीज किया गया, उनसे के साथ जो है बात की गई कि भाई ऐसे ऐसे आप जाइए और वहां पर जो है इस तरह कॉन्फ्रेंस होनी है, और आप डिसाइड कीजिए भाई आपकी गवर्नमेंट मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में चेंजेस क्या क्या आप चाहते हो, ठीक है। सो दैट इज नोन एज द गांधी इरविन पैक्ट, गांधी इरविन पैक्ट। ये नाम क्यों दिया गया, बिकॉज एट दैट टाइम द वाइसराय वॉज द लॉर्ड इरविन, ठीक है। महात्मा गांधी को रिलीज किया गया प्रिजन से और उनके साथ जो पैक्ट साइन किया गया। तो इस पैक्ट में पैक्ट होता है बेटा समझौता, तो देयर वर सर्टेन थिंग्स फ्रॉम द साइड ऑफ महात्मा गांधी, कुछ शर्तें महात्मा गांधी ने रखी और कुछ लॉर्ड इरविन की थी, एंड द पैक्ट वॉज साइन बिटवीन द टू, एंड इट वॉज डिसाइडेड दैट नाउ द महात्मा गांधी एग्री टू गो टू लंदन टू पार्टिसिपेट इन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। अब डिमांड्स क्या थी, महात्मा गांधी की डिमांड थी, पहली डिमांड ये थी कि रिलीज ऑल पॉलिटिकल प्रिजनर, पॉलिटिकल प्रिजनर। पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज करें, और सेकेंड ये थी कि जो भी कोस्टल साइड पर विलेजेस हैं, विलेजर्स हैं, उनको सॉल्ट बनाने की आप परमिशन दें, ठीक है। सॉल्ट लॉ से रिलेटेड थे दूसरी डिमांड इनकी। और लॉर्ड इरविन का क्या था, इन्होंने कहा ठीक है हम पॉलिटिकल प्रिजनर्स को तो रिलीज कर देंगे, बट वी विल रिलीज ओनली दोज पॉलिटिकल प्रिजनर हु वर नॉट इंगेज इन एनी काइंड ऑफ द वायलेंट एक्ट, जिन्होंने किसी को मारा नहीं है, किसी तरह के वायलेंट एक्ट में जो इंगेज नहीं है, कुछ इस तरह की एक्टिविटी नहीं की है, बस ये है कि उन्होंने प्रोटेस्ट की और उनको जेल में डाल दिया गया, तो उन लोगों को हम रिलीज कर लेंगे। बेटा इस चीज़ के ऊपर थोड़ी कॉन्ट्रोवर्सी रहती है कि भगत सिंह के नहीं, गांधी इरविन पैक्ट में महात्मा गांधी गए थे और वो चाहते तो भगत सिंह को रिलीज करवा सकते थे, बट द मैटर इज दैट कि भगत सिंह को जिस रीजन से अरेस्ट किया गया था बिकॉज ही ड्रॉप द बम्प ओवर देयर, तो वो वायलेंट एक्ट में आ जाता है। तो इन्होंने यहाँ पर ये बात हुई थी कि उन पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज किया जाएगा जो वायलेंट एक्ट में इंगेज नहीं थे। दिस वॉज माइट बी द रीजन दैट इट वॉज नॉट डिसाइडेड टू रिलीज द भगत सिंह, ठीक है। और दूसरी शर्त क्या थी लॉर्ड इरविन की, दैट नाउ यू विल पार्टिसिपेट इन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस इन लंदन ऑन बिहाफ ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो फिर महात्मा गांधी वहां जाते हैं उसमें इन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने, बट अगेन वहां पर कोई डिसाइड नहीं हो पाता है। द रीजन वॉज डेट मुस्लिम लीग को वहां पर रिप्रेजेंट करने जिन्ना गए हुए होते हैं, मोहम्मद अली जिन्ना, तो वो मुस्लिम्स के लिए जो है सेपरेट इलेक्टोरेट की बात करते हैं, ठीक है। सेपरेट इलेक्टोरेट बेटा होता है कि एक पर्टिकुलर अगर रीजन है मुस्लिम मेजॉरिटी का, तो वहां पर जो है मुस्लिम ही कोई खड़ा होगा इलेक्शन में और मुस्लिम ही वोट करेंगे, डेट इज सेपरेट इलेक्टोरेट। इसी तरह बी आर अम्बेडकर डिप्रेस क्लास के रिप्रेजेंट करने गए थे, तो वो भी डिप्रेस क्लास के लिए जो है सेपरेट इलेक्टोरेट डिमांड करते हैं। महात्मा गांधी ने के अकॉर्डिंग ये था कि इंडिया इज वन कंट्री, तो अगर सबको सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे तो कंट्री बढ़ जाएगा, तो वो इसके लिए तैयार नहीं थे। तो ये लीडर्स डिसाइड नहीं कर पाए थे, दैट्स व्हाई नथिंग वाज डिसाइडेड इन द कॉन्फ्रेंस, एंड अगेन द कॉन्फ्रेंस फेल, ठीक है।
तो दिस इज ऑल अबाउट द, फिर उसके बाद ये वापस जब इंडिया में आते हैं, व्हेन महात्मा गांधी केम बैक अगेन आफ्टर दिस सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस टू इंडिया, तो ये लॉर्ड इरविन जब वो गए थे, पहले लॉर्ड इरविन थे यहाँ पर वाइसराय, बट लेटर ऑन फिर दूसरे वाइसराय आ जाते हैं, हिज नेम वॉज विलिंगटन, विलिंगटन, ठीक है। विलिंगटन क्या करते हैं, क्योंकि लॉर्ड इरविन के साथ समझौता हुआ था महात्मा गांधी का, तो पॉलिटिकल प्रिजनर्स को उन्होंने रिलीज कर दिया था, और जब वो लोग रिलीज हो जाते हैं तो उसके बाद वो दोबारा अपनी मींस पार्टी की एक्टिविटीज स्टार्ट कर देते हैं। लॉर्ड इरविन जैसे ही पावर वाइसरॉय बनते, ही अगेन स्टार्टेड डूइंग द रिप्रेसिव थिंग, वो पॉलिटिकल लीडर्स को दोबारा अरेस्ट करने लगते हैं। तो जब महात्मा गांधी इंडिया आते हैं, ही केम टू नो दैट ऑल द पॉपुलर लीडर्स ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस इंक्लूडिंग द पंडित जवाहरलाल नेहरू वर देयर इन द प्रिजन, सब जेल में है, और वाइसराय बदल गए हैं, और ये जो है दोबारा से जो है इंडियंस को रिप्रेसिव मेजर से जो है दबाने की कोशिश कर रहे हैं। दैट्स व्हाई महात्मा गांधी व्हेन केम बैक अगेन टू इंडिया, देन ही रीस्टार्ट द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, वरना गांधी इरविन पैक के बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है उसको विड्रॉ कर लिया गया था आफ्टर दिस। बट आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, महात्मा गांधी रीलॉन्च द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, बट दिस टाइम द मूवमेंट डिड नॉट बिकेम सो मच पॉपुलर, इतने ज्यादा सपोर्ट नहीं मिल पाया था, डेट्स वाई द मूवमेंट केम टू एन एंड विद इन अ ईयर। सो बेटा, दिस इज ऑल अबाउट द हिस्ट्री ऑफ द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। थैंक यू।